कितना रोगी? नहीं रोऊंगा। काय करो भाई को शेक हैंड माइसेल शेक हैंड He's upset that you're going. मैं नहीं जा रही हूँ मैं Maddie, 48. ये यार बाय रेडी Where is he? ओए, कितना रोगी? नहीं रोऊंगा। क्या मामा? डिले उधर भी होगा ना वहाँ डिले नहीं वो इंटरनेशनल है और ये अभी क्या बोल रहे थे? मैडी का फ्लाइट डिले है कितना? पता नहीं अभी फ़ोन किया था तो बोला मैं करता हूँ कॉल तो वो लोग दूसरे फ्लाइट में शिफ्ट कर रहे हैं मधुर को क्योंकि वहाँ से 1 बजे का फ्लाइट है वहाँ दिल्ली 3 घंटे हाथ में चाहिए हाँ, दिल्ली में क्योंकि उसका इमिग्रेशन तो दिल्ली से होगा, यहाँ से वो डोमेस्टिक फ्लाई कर रहा है, वहाँ से इंटरनेशनल ट्रांसफ़र होगा।